हेलो, मैं हूँ स्मिता कुमार और आप देख रहे हैं मेरी सर्कल। टुडे ऑन आवर टॉप वुमन एंटरप्रेन्योर सीरीज वी हैव फिरोजा कोठारी विद अस। फिरोजा इज द को-फाउंडर एंड सीटीओ ऑफ एनाटोमाइज 3D मेडटेक प्राइवेट लिमिटेड एंड शी इज आल्सो अ फोर्ब्स 30 अंडर 30 विनर। आफ्टर कंप्लीटिंग हर बीटेक बायोटेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग शी वर्क्ड विद अ डायग्नोस्टिक्स कंपनी एंड विद इन 6 months Firoza decided to print her own world and entered the 3D printing business as a biotechnologist. The fact that there is hope to create live organs out of patients' own stem cells someday really intrigued her, and it became her motivation to execute their first case ever in pediatric cardiology, which also turned out to be the first case in the country. She has also developed the first online course in the world that teaches medical 3D modeling. Hi and welcome to MediCircle, Firoza. Thank you so much, Smita. Thank you for having me on this particular platform. It really feels very good. Thank you. Same here, Firoza. So, like for Anatomize 3D, you don multiple hats, right? From making strategies to designing 3D models and to become a profound spokesperson also about your venture. So, how has been your entrepreneurial journey? आपकी ये जो एंटरप्रेन्योरशिप की जो जर्नी थी वो उसकी शुरुआत कैसे हुई और अभी तक ये जर्नी कैसी रही? तो इसकी शुरुआत हुई अबाउट 7 years ago 2015 में। आई वाज वर्किंग विद अ पैथोलॉजिकल कंपनी, तो तभी मैं जस्ट ग्रेजुएट हुई थी 2014 में, एंड मेरे भाई और उसके बेस्ट फ्रेंड उन्होंने कंपनी चालू किया था इनटू 3D प्रिंटिंग। So they were doing everything for architecture, jewelry, engineering and all of those fields, पर medical में उनको इतना अच्छे से तभी understanding नहीं था। और मैं just about graduate हुई थी, मैं मेरा जो pathological instrument sales का जो काम था वो मुझे इतना enjoy नहीं हो रहा था। तो उन्होंने बोला कि why don't you join us, try करके देखते, अगर एक साल चलता है तो well and good, नहीं चला तो you can go and do something else. So that's how I joined their company as an employee. Their company's name is Sahas Softech. Tabhi we executed the first ever case in India on pediatric cardiology. So ek bachcha jo tha 6 mahine ka, uske heart mein problem tha, dil mein chhed hai jo bolte hain. Uske saath saath arteries bhi dono ek hi jagah pe open ho rahe the. So they were suffering from DORVVSD condition. ऐसे सिचुएशन में बहुत सारे सर्जन्स के पास वो लोग गए थे, बट एवरीवन सेड के सर्जरी पॉसिबल नहीं होगा जी। पर एक लास्ट मेडिकल टीम मुंबई में वो लोग जहाँ पे गए थे, उन्होंने 3D प्रिंटिंग के बारे में सुना था और देखा था USA में। सो दे जस्ट गॉट इन टच विद अस एंड दे सेड के कैन वी डू इट, वर्स्ट केस द पेशेंट हम भी रिजेक्ट कर देंगे, पर अगर कुछ हो गया तो पेशेंट की सर्जरी हो जाएगी और उसको कुछ उसको एक बेटर लाइफ मिल जाएगी। तो वी सेड ओके। Within a span of few days, software सीखा पूरा, CT MRI scans कैसे read करना है वो सीखा, and we gave them an output. And basis this, the surgery happened not just a midway surgery, but an actual complete surgery, जिसमें patient की life सबसे ज़्यादा extend हो सकती है और quality of life भी better मिलती है patient को. So that was the starting point 7 years ago when it all started. One success story, and eventually then we started adding more and more specializations. So cardiology ho gaya, orthopedics ho gaya, neurosurgery, spine surgery, all of these different ones we started adding. So far it has been a very interesting roller coaster, I would say. bahut sari cheeze galat ki hai, par seekh ke unko rectify karke barabar bhi ki hai. Bahut seekhne mila hai pure journey mein, because India mein koi tha nahi aisa karne wala, to humko hi हाथ जलाने पड़े थे बहुत सारी जगहों पे, पर सीखने को बहुत कुछ मिला। एंड आई थिंक अभी भी हम बहुत सारी चीजों में सेटल हो गए, पर अब नई चीजें आई है जिन पे वापस हाथ जलाने का टाइम आ चुका है। सो दैट्स हाउ, मतलब अभी वही स्टेज पे है, रोज कुछ नया सीखते हैं, रोज कुछ नया सॉलिडिफाई करते हैं और फील्ड के लिए उसको स्टैम्प मारते हैं उसके ऊपर। सो इट्स बीन गुड। तो फिरोजा, पिछले साल जैसे एनाटोमाइज 3D ने 3D प्रिंटिंग लैब्स खोलने के लिए शायद अपोलो हॉस्पिटल्स के साथ
एक वेंचर साइन अप किया था, तो उसमें इस प्रोजेक्ट में आपने किस तरह से चैलेंजेस फेस किए और आपके फ्यूचर प्लान्स क्या हैं? राइट, सो अपोलो हॉस्पिटल के साथ एक्चुअली टाई अप हुआ था हमारा कोविड के पहले जी. सो हमारा सबसे पहला हर्डल जो आया वो हमने अग्रीमेंट साइन किया और 2 महीने के अंदर अंदर जो प्लानिंग प्रोसेस था उसमें कोविड के कारण पूरा लॉकडाउन आ गया. सो द एंटायर प्रोसेस वाज डिलेड बाय ऑलमोस्ट अ ईयर एंड अ हाफ. तो जो एक्सेप्टेंस इंडिया में 3D प्रिंटिंग का आया था वो एक्सेप्टेंस और डिले हो गया बाय अ ईयर एंड अ हाफ. उनके हॉस्पिटल के अंदर ही है. इसमें चैलेंजेस हमको दो टाइप के फेस हुए है. वन इज इंटरनल एंड वन इज एज एन एक्सटर्नल चैलेंज. एक्सटर्नल चैलेंज इज मोर Apollo is a very big setup. It's a very well-renowned name. It's an integrated system. So, uske andar hamare self ko integrate karna as an outsider company. I think that is where pretty much every hospital mein humko shayad ye challenges aa sakte hai. Par itne bade chain ke andar involve hona, dheere dheere, you know, being able to spread the word, spread the awareness. I guess that has been one of the challenges that we are working on. एंड सेकेंड जो इंटरनल चैलेंज है वो है अभी तक हम जो भी काम करते थे सब हमारा एक इनहाउस सेंटर पे होता था. हमारी जो ऑफिस है मुंबई में वहीं से सारा काम होता था. मेरे लोग यहाँ पे थे, मेरे प्रिंटर्स यहाँ पे थे, सब यहाँ पे था. अभी जब हम हॉस्पिटल्स में इनहाउस सेटअप करने जा रहे तो हमको पूरा का पूरा सेंटर वहाँ रेप्लीकेट करना पड़ रहा है. सो द चैलेंजेस विद टर्म्स ऑफ रेप्लीकेटिंग द सेम क्वालिटी इन ऑल ऑफ दीज डिफरेंट प्लेसेस. That has been a very, very interesting learning for us, how to maintain the quality that we provide to doctors even outside of our labs. So, वो हमको बहुत अच्छा सीखने मिला है. वो एक चैलेंज था पहले जो अभी हम काफी हद तक सॉर्ट कर चुके हैं. But that has been quite interesting. ये जर्नी जैसे आपने बताया, जैसे अपोलो जैसे हॉस्पिटल के साथ आपने टाई अप किया एंड you wanted to see like integrate your solution with their solution. But this solution being so unique, which is like one of its kind in India, जहाँ से आप patients के cells के हिसाब से आप वो organs design कर रहे होते हैं, develop कर रहे होते हैं, तो compared to developed countries, हम कितने पीछे हैं अभी India in technologies के comparison में अगर देखा जाए तो. और ये सबसे importantly affordability के हिसाब से ये जो नए breakthroughs हो रहे हैं, क्या ये एक अफोर्डेबल सॉल्यूशन ऑफर कर पा रहे हैं इन तरह के पेशेंट्स को? राइट, सो ये क्वेश्चन एक्चुअली मुझे बहुत पसंद आता है जवाब देने के लिए, बिकॉज हम लोग ने ऑस्ट्रेलिया में एक ऑफिस सेटअप की है. मैं यूएस, कनाडा, यूरोप जाके आ चुकी हूँ टू सी दीज टेक्नोलॉजीज ओवर देयर. एंड जितना हमने देखा है मेडिकल 3D प्रिंटिंग जितना इंडिया में एडवांस्ड है उतना ही या उससे थोड़ा कम दूसरे कंट्रीज में एडवांस्ड. Okay. So India is actually a lot more advanced in the technology because of course positives and negatives. हमारे यहाँ पे इंडिया में इतने restrictions नहीं है, हम थोड़ा try कर सकते हैं, पर वो trial ने हमको एक boost दिया है कि आप और ज्यादा अच्छा काम explore कर सके. So very straightforward answer, we are actually much more ahead, if not lesser. We might be equal or more ahead than the other countries, other well developed countries outside. कॉस्ट का बात करें तो इंडिया में हम बोल सकते हैं कि इंडियन लोग बहुत जुगाड़ू होते हैं. तो बहुत सारी चीजों में वी विल लुक फॉर सॉल्यूशंस व्हिच कैन हेल्प रिड्यूस डाउन द कॉस्ट. सो सिमिलरली पीपल लाइक अस, पीपल इन द इंडस्ट्री, हम सब ने ऐसी सारी चीजें की है कि जहाँ पे हमको पता है हम थोड़े लो कॉस्ट टेक्नोलॉजीज यूज कर सकते हैं, जहाँ पे पेशेंट को कोई इम्पैक्ट नहीं होगा वो चीजों में हम लो कॉस्ट टेक्नोलॉजी यूज कर लेते हैं. सो देयर डॉक्टर को क्वालिटी भी मिलता है, कॉस्ट भी कम हो जाता है. सो से ऑन एन एवरेज कॉस्ट स्टार्ट अराउंड 5,000 rupees, विच अगर आप देखा जाए द काइंड ऑफ सर्जरीज दैट द पेशेंट इज गोइंग टू अंडरगो, जो रिस्क के अगेंस्ट वो जाने वाले है, पेशेंट का लाइफ एट रिस्क है या उनको कुछ करेक्शन करवाना है, वो लेवल की सर्जरी के लिए 5,000 इज नॉट अ बिग डील इन टर्म्स ऑफ कॉस्ट एज अपोज टू व्हाट काइंड ऑफ क्वालिटी इट विल गिव देम इन द फ्यूचर. बिकॉज ये प्रोडक्ट के कारण टाइम ऑफ सर्जरी रिड्यूस होता है, एनेस्थीसिया टाइम रिड्यूस होता है,
ब्लड लॉस रिड्यूस होता है, तो ओवरऑल कॉस्ट उनका और पेशेंट का ऑटोमेटिकली कम हो जाता है. अगर वो 4 दिन ये हॉस्पिटल में बिताने वाले होते तो वो 3 दिन में हॉस्पिटल से निकल जाते. तो ये सारे जब एडवांटेजेस कंसिडर करते हैं तो द कॉस्ट इज अ वेरी वेरी माइनर फैक्ट, माइनर इनपुट इन इट. बिल्कुल. और टेक्नोलॉजी हैज डेफिनेटली हेल्प्ड रिड्यूस द कॉस्ट. मैं एक डेटा शेयर करना चाहूंगी. नेशनल फाउंडेशन फॉर ट्रांसप्लांट्स के हिसाब से एक स्टैंडर्ड किडनी ट्रांसप्लांट को ऑन एन एवरेज करीब $3 lakh लगते हैं. लेकिन वही अगर आप 3D बायो प्रिंटर से क्रिएट करते हो 3D प्रिंटर प्रिंटेड ऑर्गन्स, वो लगभग करीब 10,000 USD लगभग के कैसा उसका कॉस्ट आता है. यानी वो कॉस्ट कंपैरेटिवली काफी ड्रॉप हुआ है. और टेक्नोलॉजी इज एक्चुअली हेल्पिंग सच पेशेंट्स हु आर नॉट एबल टू अफोर्ड दैट काइंड ऑफ अ ह्यूज कॉस्ट. एब्सोल्युटली. सो आपने जो अभी बात किया इन टर्म्स ऑफ बायो प्रिंटिंग, दैट इज द नेक्स्ट स्टेज ऑफ दिस टेक्नोलॉजी. तो जो ऑर्गन डोनर्स होते हैं उनके लिए हम वेट करते करते अगर अपने साथ उनका मैच नहीं होता तो वो भी नहीं कर पाते. तो बायो प्रिंटिंग को भी थोड़ा टाइम है, अनदर 5 to 10 years टिल एक्चुअली वी सी समथिंग इन द मार्केट. जो आपने इंट्रोडक्शन में भी बोला था, द होप दैट आई हैव एज अ बायोटेक्नोलॉजिस्ट कि ये चीज पॉसिबल है, वो होप के कारण ही आई एम ऑल्सो इन दिस फील्ड. सो इवेंचुअली मुझे भी ये ऑर्गन डेवलपमेंट, अभी हम जो करते हैं वो हम प्री सर्जिकल प्लानिंग के लिए हेल्प करते हैं. हम इम्प्लांट्स बनाते हैं विच आर बोन बेस्ड, पर सॉफ्ट टिश्यू में लंग आप पकड़ो, लिवर आप पकड़ो, किडनी आप पकड़ो, ये सारी चीजें अगर आपके ही बॉडी के अकॉर्डिंग लैब में जनरेट हो सकता है, देन दैट इज समथिंग that is worth working towards. Yes. So what you said is absolutely right. Eventually, cost to yes kam hoga hi, par being able to wait, wo cheez kam ho jayegi. Aapko wait nahi karna padega and aapko rejection nahi face karne padenge for your body. So that is the advantage for this. एक layman term में अगर समझना चाहे फिरोजा, कई बार ये जो 3D printers होते हैं, जो 3D printing के use कर रहे होते हैं to create these artificial human tissues, तो ये जो नए ऑर्गन्स होते हैं वो जनरली डोनर्स से ही ट्रांसप्लांट होके आते हैं कि जो पेशेंट की बॉडी होती है उससे भी किए जा सकते हैं. सो अभी ऐसा फिजिकली कहीं पे होता नहीं है. दिस इज स्टिल इन द रिसर्च फेजेस. एज आई सेड कि और 5, 10, 15 भी साल शायद लग जाए टिल वी सी समथिंग लाइक दिस एक्चुअली हैपनिंग. पर अभी जो होता है वो स्किन ग्राफ्ट्स होते हैं एंड फार्मास्यूटिकल टेस्टिंग के लिए ये सारी चीजें होती है. तो इसमें क्या होता है कि पेशेंट के ही बॉडी के सेल्स लिए जाते हैं, उनको ही ग्रो किया जाता है. तो से आपके स्टेम सेल्स लिए जाते हैं, उसमें ग्रोथ फैक्टर्स डाल के अगर उनको स्किन सेल्स की तरह बनाना है तो स्किन सेल्स की तरह बनाएंगे एंड उसी को वापस पेशेंट को दिया जाता है. सो इसमें ऑर्गन वन पेशेंट टू अनदर पेशेंट ट्रांसप्लांट नहीं होता, इसमें पेशेंट के थ्रू ही उनका इंफॉर्मेशन लेके वो रिक्रिएट किया जाता है. पर अभी इट इज ऑन अ वेरी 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 स्मॉल लेवल. Still, a lot of research needs to be done. A lot of clearances need to be got. जब तक वो चीज हमको, because बहुत सारे technological issues भी है. अभी हम cells को सिर्फ 40 से 50 दिन ही live रख पाते हैं. पर अगर आप पहले past से देखें, तो past में सिर्फ 3 ही दिन रह पाते थे. वो 40 दिन का jump भी अभी बहुत बड़ा jump. तो ऐसे करते करते जैसे ही वो oxygen और blood vessels के issues सारे सब solve होते हैं, maybe in 5 to 10 years we will see this out actually happening on patient. Yeah. तो फिर उसका जिस तरह से हम 3D printing को अभी तक इंडिया में फिर भी evolve हो रहा है full organs के transplant के लिए और काफी ज़िंदगियाँ इस तरह से बचाई जा सक पा रही हैं. तो अभी as an entrepreneur आपका next goal या next target क्या हो रहा है, आप क्या सोचते हैं कि किस तरह से हम इसे और बड़ा बना सकते हैं और life save करने के लिए. Right. So अभी तक जो मैंने बोला जो इंडिया में या पूरे वर्ल्ड में होता है वो है प्री सर्जिकल प्लानिंग के लिए मॉडल्स यूज होते हैं, कटिंग एंड ड्रिलिंग गाइड्स के लिए टूल्स होते हैं सर्जरी के लिए, या फिर इम्प्लांट्स होते हैं जो टाइटेनियम में प्रिंट होते हैं जो बोन्स के लिए हम रिप्लेसमेंट यूज करते हैं. तो एज अ बायोटेक्नोलॉजिस्ट मेरा नेक्स्ट गोल है कि ये सेल्यूलर लेवल पे जो काम होता है, जो टिश्यूज बनाने का काम होता है, मुझे उसमें जाना है. दैट मीन्स अगर वो काम में जाएंगे तो जो मैं मेंशन कर रही थी लिवर किडनी लंग्स ऑल ऑफ दीज, ये ऑर्गन्स ग्रो कर पाना लैब में, दैट इज माई नेक्स्ट बिग गोल. मेरा ये बैकग्राउंड है पर मुझे ये एक्सप्लोर करने का मौका अभी तक नहीं मिला. तो मे बी इन अ फ्यू ईयर्स डाउन द लाइन उसका रिसर्च चालू करके अ कपल ऑफ ईयर्स लेटर
उसको मार्केट में लेके आके टू बी एबल टू गिव दैट एज अपोज टू वेटिंग फॉर ऑर्गन डोनर्स. That's great to know. So thank you so much, Firoza Kothari, for joining us today at Medicircle and sharing the insights about how 3D printing is actually working, helping so many patients, reviving their lives and give new lives to so many patients, and also bringing down the cost. To such an extent that more and more people are now able to afford such kind of treatments, which was earlier a very distant dream for so many people. Right. And we definitely hope, Firoza, जो आप ये plan कर रहे हैं कि आप इसको cellular level पे लेके आएं, so that you are able to grow organs, and this would be really the next step for mankind, because we'll be able to save more such lives, जहाँ बहुत बार organ failures होने की वजह से या donors नहीं मिलने की वजह से हम कई जिंदगियों को खो देते हैं. सो ऑल द बेस्ट फॉर एनाटोमाइज़ एंड वी डेफिनेटली होप दैट यू रीच टू मच मच हायर पोजीशंस. थैंक यू वंस अगेन एंड ऑल द बेस्ट फॉर योर वेंचर एज वेल. आप इतने सारे लोगों से कनेक्ट करते हैं, उनका टेक्नोलॉजी बाहर दिखाते हैं पूरी दुनिया को. Thank you for connecting the world and bringing out new technologies. Thank you so much. Yes, that is what at MediCircle we are trying to do, because there are so much disruptions happening all around us. We always talk like, "Bhai, those developed countries, mein aisa ho raha hai." But the same things in happening is happening in India. Are happening in India, absolutely. And jaisa unhone bataya, Firoza ne, ki jis tarah ki technologies developed countries mein dekhi ja rahi hain, उनसे बिल्कुल मिलते जुलते टेक्नोलॉजीज इंडिया में भी प्रैक्टिस हो रहे हैं. इट्स हाई टाइम वी स्टॉप क्रिबिंग एंड टेकिंग अ पार्टिसिपेशन इन द थिंग्स दैट यस इंडिया हैज आल्सो अराइव्ड. एंड यहाँ भी बहुत सारे ऐसे ब्रेक थ्रू टेक्नोलॉजीज हेल्थ केयर में प्रैक्टिस हो रहे हैं, जो न केवल अफोर्डेबल सॉल्यूशंस है बट ऑल्सो अलग अलग लोगों के टेक्नोलॉजीज को मिला के एक्सेसिबल कंडीशंस दे पा रहे, ताकि हम जो लाइव्स है, ह्यूमन लाइव्स है, उनको ज्यादा से ज्यादा तक सेव कर सके. MediCircle में हमारा सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव यही है टू टेल यू मोर अबाउट सच डिसरप्शन, सच इफ आई मीन रेवोल्यूशंस हैपनिंग इन हेल्थ केयर, सो दैट यू ऑल्सो वी स्टे अपडेटेड. सो इफ यू लाइक दिस वीडियो डू शेयर विद योर फ्रेंड्स. And let all know that India has arrived and we are doing such great things in 3D printing. Thank you once again for joining, Firoza. Thank you so much. Thank you.